ओके, तो यहाँ से फिर कंटिन्यू करते हैं। अभी हमने सप्लाई डिफ्यूज़र लगाया था, सप्लाई डिफ्यूज़र में डक्टिंग लगाया था। अभी हम क्या करते हैं, रिटर्न डिफ्यूज़र में डक्टिंग कनेक्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें जाना पड़ेगा सीलिंग प्लान लेवल 1, सीलिंग प्लान लेवल 1। यहाँ से फिर मैं डक्ट पर क्लिक करूँगा। मोस्ट ऑफ दी चेक करते हैं कि यहाँ पर हमने डक्ट कितनी हाइट पर लगाया था। ये मैंने लगाया था 10 फीट पर, ठीक है, 10 फीट हाइट पर लगाया था। यहाँ पर क्लिक करता हूँ, ये है हमारा इन। तो यहाँ से मैं करता हूँ ड्रा डक्ट, थोड़ा सा आगे आता हूँ, यानी 10 फीट पर। अभी मैं 12 फीट पर आता हूँ, यहाँ से 12 फीट ले लिया। मेन प्रॉब्लम डक्ट विजिबल नहीं हो रहा है, तो इसके लिए क्या करेंगे, एग्जिट करेंगे। यहाँ से कीबोर्ड से सिंपली टाइप करना है VR व्यू रेंज, यहाँ से एसोसिएटेड लेवल 1 एंड ऑफसेट एटलीस्ट 15 फीट या मोर देन 12 फीट, देन व्यू डेप्थ अनलिमिटेड, अप्लाई ओके। देन अगेन क्लिक ऑन डक्ट, क्लिक ऑन ड्रा डक्ट। अभी डक्ट विजिबल हो रही है हमारी। अभी यहाँ से इसकी हाइट को मैं कर देता हूँ 12 फीट। 12 फीट पर मैं क्लिक कर दिया, आ रहा है 12 फीट, क्या है नेम स्लॉट, 12 फीट पर कर दिया और मैं डक्ट को ड्रैग कर लेता हूँ। यहाँ से जैसे अगर मुझे डक्ट की साइजिंग को चेंज करना है, सपोज दैट अभी 16x14 का है, यहाँ से मुझे साइज इसका चेंज करना है, तो मैं इसको 12 फीट बाई 12 का, यहाँ से 12 फीट बाई 12 फीट का डक्ट बना लिया। देखिए अभी यहाँ पर ऑटोमेटिकली रिड्यूसर लग गया है। मैं इसको ड्रैग करता हूँ, यहाँ तक एक डक्ट बना लेता हूँ। अभी तक हमने देखा था कि फ्लेक्सिबल डक्ट से कनेक्ट करने के लिए अभी एक नया प्रोसीजर है हमारे पास, इसको हम कनेक्ट कर सकते हैं। तो मैं एयर टर्मिनल पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर कनेक्ट इनटू पर क्लिक करूँगा और मैं डक्ट को क्लिक कर दूँगा। देखो ये हमारा डक्ट कनेक्ट हो गया। ऐसे मैं 3D व्यू में जाता हूँ, 3D व्यू में आप जाइए, व्यू में 3D व्यू, 3D व्यू के पास किसको कनेक्ट करना है, कनेक्ट इनटू में जाना है। एयर टर्मिनल को क्लिक करना है, देन आफ्टर डक्ट को क्लिक करना है, ठीक है। और पहले भी कर सकते हैं एयर टर्मिनल को कनेक्ट, एयर टर्मिनल नहीं, जो प्रोसीजर है वही करना है। आप डक्ट को क्लिक करेंगे तो कनेक्ट इनटू एयर टर्मिनल नहीं मांगेगा। आप अगर एयर टर्मिनल को क्लिक करेंगे तो एयर टर्मिनल कौन से डक्ट पर क्लिक करना है, कनेक्ट करना है, कनेक्ट इनटू करने के बाद उस पर करेंगे, ठीक है। ओनली फॉरवर्ड, रिवर्स नॉट पॉसिबल। पहले एयर टर्मिनल फिर डक्ट। हाँ, अभी जैसे ये हमारा अभी एक्स्ट्रा है तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। यहाँ से मैंने इसको डिलीट कर दिया एंड कुछ और है, ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर ये माइनस बटन है, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। अभी ये टोटली फॉरवर्ड नीचे आ गया, जॉइन हो गया, एक ही से। हाँ, जॉइन हो गया। माइनस से क्या है, उसका क्या है? माइनस से क्या था कि आगे जो है कि डक्ट आगे और बढ़ सकता था अगर कुछ खींच के लेके जाना है, लेकिन हम डायरेक्टली डक्ट को राउंड करना, डाउनवर्ड डायरेक्शन में लेके जाना है, तो मैं माइनस कर दिया, वहाँ पर क्लोज लग गया, वो बंद हो गया डक्ट वहाँ से डायरेक्टली नीचे, ठीक है। तो इस तरह से हम डक्टिंग एडजस्ट कर सकते हैं। आपको पूरे फाइल में बनाना पड़ेगा। इसके बाद क्या करते हैं, यहाँ पर कुछ हमें फिटिंग्स लगाना होगा। फिटिंग्स लगाने के लिए मैं सिस्टम्स में आता हूँ, यहाँ पर डक्ट फिटिंग में जाता हूँ। डक्ट फिटिंग में जाने के बाद हमें इंड कैप लगाना पड़ेगा। जैसे अभी ओपन है, हवा बाहर भी निकल सकती है, तो यहाँ से स्टैंडर्ड में आते हैं। यहाँ पर मैं एक इंड कैप लगा दिया, 2 मिनट। रेक्टेंगुलर में रेक्टेंगुलर इंड कैप लगेगा, राउंड नहीं लगेगा। डक्ट फिटिंग, यहाँ से रेक्टेंगुलर इंड कैप, यूनियन नहीं,
रेक्टेंगुलर इंड कैप, ठीक है, यहाँ पर मैंने लगा दिया, इंड कैप लग गया, और कहीं पर लगाने की ज़रूरत तो है नहीं, है ना। इसके बाद क्या करता हूँ, तो साइज़ का उसमें कोई फ़र्क तो नहीं आएगा ना कि उसमें साइज़ डक का साइज़ और उसका कैप का साइज़? नहीं नहीं, रेविट ऑटोमेटिकली साइज़ एडजस्ट कर लेता है। देखो एडजस्ट कर लिया ना, ये फ्लेक्सिबिलिटी है कि जो फिटिंग है, जो साइज़ है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर लेगा। रेंज रहता है इसमें साइज़ का, इतने इंच से इतने इंच तक, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं डक्ट एक्सेसरीज में। लोड फैमिली, माई कंप्यूटर, डाटा, रेविट 6C, लाइब्रेरीज, यूएसबी पेरिकल, डक्ट एक्सेसरीज, डैम्पर, बैलेंसिंग डैम्पर राउंड, ठीक है। राउंड पर क्लिक किया, ओके। मैं आता हूँ, ये यहाँ पर एक मैंने बैलेंसिंग डैम्पर लगा दिया, यहाँ पर बैलेंसिंग डैम्पर लगा दिया, एंड यहाँ पर मैंने एक बैलेंसिंग डैम्पर लगा दिया। बैलेंसिंग डैम्पर का मतलब है कि वाल्व लगा दिया मैंने यहाँ पर, आप कंट्रोल वाल्व जो हाँ हाँ, आप देखो यहाँ पर देख सकते हो, ये वाल्व लगा है ना। यहाँ पर भी लगाया मैंने इस साइड, एंड यहाँ पर भी लगाया मैंने इस साइड, ठीक है। कंट्रोल वाल्व मैंने एक लगा दिया, ठीक है। देन हमें क्या करना है, सपोज दैट इसकी एनालिसिस करना है, जो फ्लो डक्ट का फ्लो हो रहा है वो किस तरह का है, प्रॉपर है कि नहीं है, क्या है। रिड्यूसर ऑटोमेटिक इसको एडजस्ट कर लेता है। तो इसके लिए मैं मॉडिफाई में जाऊंगा, यहाँ से मैं इसको स्प्लिट कर लेता हूँ, यहाँ से डक्ट को स्प्लिट कर दिया, एंड यहाँ से मैं डक्ट को स्प्लिट कर दिया 2 जगह से, ठीक है। यहाँ पर तो सिंगल ही है, कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पर स्प्लिट करने का, ओके। कैंसिल कर, एयर टर्मिनल पर कर्सर लेके जाना है एंड टैब प्रेस करना है, 1 2 3 3 बार प्रेस करना है, एंड क्लिक करना है उसी पर। 3 बार क्या क्लिक करना है? टैब बटन, ठीक है। देन डक्ट पाइप साइजिंग, देन क्लिक ऑन डक्ट पाइप साइजिंग। फ्लो 1000 fpm है, मैं इसको 600 के लिए सेट करता हूँ, ठीक है। कैलकुलेट साइजिंग ओनली, ओके। देखो ऑटोमेटिकली चेंज हो गया इसकी साइजिंग। 600 के लिए कितनी साइजिंग चाहिए उसने एडजस्ट कर लिया। तो 600 क्या लिखे हमने? फ्लो, तो फ्लो रेट, तो उसमें कितना फ्लो रेट रहेगा, वो अंदाज से कितना मिटा सकते हैं? अभी तो मैं उतने का ही चेक कर रहा हूँ, क्योंकि 500 CFM का एयर टर्मिनल मैंने लगाया है, तो मैं 600 पर एनालिसिस कर रहा हूँ। 600 के लिए कितना साइज लगाना चाहिए, तो हमने लगा दिया, और वो ऑटोमेटिक जो हमने डक्ट बनाया उसे कैलकुलेट कर लिया। समझ में आ रहा है? नहीं समझेगा 2-3 दिन में, बड़ा टॉपिक है। जीत गई सर। जीत गए इंडिया। हाँ, ठीक है। देखो यहाँ से भी ये चेंज हो गया, यहाँ से भी ये चेंज हो गया। अभी आप व्यू में जाओ, 3D व्यू में देखो, ये इंडिकेटर फर्जी का लग गया था। ओके, तो इस तरह से आप डक्टिंग कर सकते हो। अभी आपका टास्क ये है कि डक्ट पूरे फ्लोर पर लगाए आप लोग। जैसे सपोज दैट यही डक्ट क्या करना है मुझे
10th लेवल पर या 12th लेवल पर मुझे पेस्ट करना है, तो मैं यहाँ से साउथ मैकेनिकल एलिवेशन ले लेता हूँ। यहाँ से सपोज दैट ये डक्ट जो है मुझे यहाँ पर प्लेस करना है, कॉरिडोर पैरापेट। ओके, तो इसके लिए मैं आर्किटेक्चर में जाऊँगा, यहाँ से मैं लेवल पर क्लिक करूँगा, पिक लेवल, यहाँ से मैं कॉरिडोर पैरापेट को मैं क्लिक कर दूँगा। ठीक है, यहाँ पर देखो एक लेवल बन गया, डबल क्लिक करता हूँ मैं इसको, मॉडिफाई कर देता हूँ डक्ट लेवल, चलो व्हाटएवर, क्योंकि वी आर प्रैक्टिसिंग ओनली। वहाँ लेवल बनाना पड़ेगा फिट। हाँ, पिक आप पिक कर देंगे इसको। मतलब क्या है कि सॉफ्ट जो रेविट की जो फाइल है उसके जो लेवल कहाँ कहाँ पर बने हैं हमें तो वो पता नहीं है एग्जैक्टली, लेकिन वही लेवल पर ही हमें वर्क करना है। तो बस उसी लेवल को एज ए कार्बन कॉपी यूज़ करेंगे, तो वहाँ पर एक नया लेवल बना देंगे। उसका एक और प्रोसीजर है कॉपी मॉनिटर, उसको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आप देखिए यहाँ पर एक लेवल आ गया, डक्ट लेवल, HVAC में स्ट्रक्चरल प्लान्स डक्ट लेवल। इसको मैं चेंज कर देता हूँ, व्यू टेम्पलेट मैकेनिकल है, व्यू नेम डक्ट लेवल, चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं क्या करता हूँ कि यहाँ से डक्ट को कॉपी करता हूँ, कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद कॉपी टू क्लिपबोर्ड, ओके, एंड अलाइन एट सेलेक्टेड लेवल, डक्ट लेवल, ओके। ठीक है, आप व्यू में आ जाओ, आप देख सकते हो जो मैंने एक लेवल पर बनाया था, एक फ्लोर पर बनाया था, उसे सेम मैं नेक्स्ट फ्लोर पर मैं कॉपी कर सकता हूँ। सर इसको अपने को अगर इस साइड में राइट साइड में करना कॉपी करो, मिरर का प्रोसीजर हम फॉलो कर सकते हैं, लेकिन डक्ट के केस में वो अप्रोप्रिएट नहीं होता, क्योंकि एग्जैक्ट पोजीशनिंग पर नहीं आ पाती है और नहीं एग्जैक्ट पोजीशनिंग पर हम प्लेन बना पाते हैं। तो इसके लिए आप कॉपी करके आप पेस्ट कर सकते हैं वहाँ पर दूसरी जगह पे, या फिर मूव कर सकते हैं, डुप्लीकेट कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के वीडियो में यहाँ तक देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हीटिंग एंड कूलिंग लोड एनालिसिस करेंगे।